لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك المتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم ناظرین کرام بزرگان دین اور میری عزیز ماؤں اور بہنوں بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ کا میزبان عبد الوہاب آپ کو حج ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کرتا ہوں ناظرین آج یوم النحر کا دن ہے الحمدللہ اور اللہ رب العزت کی رحمتوں کا نزول برکتوں کا نزول ہو رہا ہے اور الحمدللہ حجاج کرام ماشاءاللہ آج انہوں نے طواف زیارت کو کیا ہوگا اور اپنی قربانی کو اللہ کے دربار میں پیش کیا ہوگا اور حلق کروایا ہوگا اور جمرہ عقبہ کی رمی کی ہوگی اور ماشاءاللہ طواف زیارت بھی حج کے رکن میں سے ایک اہم رکن ہے اور حلق کروانے کے بعد ہمارے جو حجاج کرام ہیں انہوں نے اپنے احرام کو بھی کھول دیا ہوگا اور مجھے پورا یقین ہے کہ اللہ رب العزت ان کی تمام عبادات کو قبول فرمائیں گے اور یہ حج انشاءاللہ پورے عالم اسلام کے لیے باعث رحمت ہوگا باعث برکت ہوگا اللہ رب العزت اس حج کے ذریعے سے اور ان حجاج کرام جو خوش نصیب ہیں جنہوں نے اس سال حج کیا چاہے تھوڑی تعداد میں ہیں لیکن الحمدللہ اس فریضے کو ادا کیا اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کے صدقے میں انشاءاللہ پورے عالم میں سے اس وبا کو بھی ختم فرمائیں گے اور حجاج کے علاوہ ناظرین آج یوکے یورپ کے اندر اور دنیا کے اکثر ممالک کے اندر عید الاضحیٰ کو بڑی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا اور الحمدللہ آج فجر کے نماز سے ہی تکبیرات تشریق کی صدائیں بلند ہونا شروع ہو گئیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اور ساتھ ساتھ ماشاءاللہ تمام کے تمام مومن مرد اور عورتیں مسلمان خواتین آج مختلف علاقوں کے اندر میدانوں کے اندر باغات کے اندر پارکوں کے اندر عید کا اہتمام کیا گیا اور عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی گئی الحمدللہ میں نے بھی ہماری جو علاقہ ہے گرین فوڈ کا وہاں کے ماشاءاللہ پارک کے اندر عید کا اہتمام کیا اور خواتین بچے بوڑھے جوان مرد سب نے جو ہے وہ شرکت کی اور الحمدللہ بڑا ہی پرنور منظر تھا آج ہر طرف یو کے اندر ہر طرف جو ہے الحمدللہ ہمارے جو مسلمان بہن بھائی ہیں ان کے چہرے کی رونق ہی الگ تھی ان کے چہرے کی خوشیاں ہی الگ تھی اور خاص طور پہ جب عید کی نماز گاہ میں ادا کی جائے اور بڑے میدان میں ادا کی جائے جو کہ سنت ہے اس سے مسلمانوں کی قوت مسلمانوں کی شان مسلمانوں کا آپس میں پیار مسلمانوں کے اندر اتحاد اتفاق کا جو مظاہرہ ہوتا ہے یہ بڑا قابل دید ہے اور عید ہے ہی اسی چیز کا نام خوشی کا نام ہے عید نام ہے سیلیبریشن کا عید نام ہے یونٹی کا عید نام ہے پیار کا محبت کا اتفاق کا اتحاد کا عید نام ہے نفرتوں کو ختم کرنے کا عید نام ہے جھگڑوں کو ختم کرنے کا عید نام ہے اپنے دل سے
हसद को निकालने का ईद नाम है, अपने दिल से बुग्स को निकालने का ईद नाम है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बड़ाई बयान करने का, अल्लाह की शान बयान करने का, और एक दूसरे को प्यार करने का, गले लगाने का। और ख़ास तौर पर ये जो अय्याम हैं जिनको अय्याम तशरीक कहा जाता है, जिनको अय्यामुल अज़हिया कहा जाता है, और आज के दिन को यौम नहर और कल के दिन को यौम नकर कहा जाता है, ये जो अय्याम है ख़ास तौर पे नाज़रीन, ये अय्याम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये अय्याम जो हैं वो ईद के अय्याम हैं, ये अय्याम जो हैं खुशी के अय्याम हैं, ये अय्याम जो हैं खाने के और पीने के अय्याम हैं, इन दिनों के अंदर रोज़ा रखना जो है वह हराम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रोज़े जैसी अजीम इबादत को ममनू करार दिया, क्यों कि इस इन दिनों के अंदर खाओ पियो और एक दूसरे को खिलाओ पिलाओ, ये मुसलमानों का शियार है। जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब सदा लगाई थी, ये कुरान जिसको बयान करता है, वअज़्ज़िन फ़िन्नास बिलहज यातूक रिजालन वअला कुल्लि ज़ामिन यातीन मिन कुल्लि फज्जिन अमीक लियशहदू मनाफिअ लहुम वयज़्कुरु इस्मल्लाहि फ़ी अय्यामिन मअलूमात अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम फ़कुलू मिन्हा वअत्इमुल बाइसल फ़क़ीर। इब्राहिम लोगों को पुकारो, वअज़्ज़िन फ़िन्नास, कि वो अब आएंगे कैसे, ऊँटनियों के ऊपर सवार होकर, मोटी मोटी ऊँटनियाँ, पतली ऊँटनियाँ, यानी दूर दराज से आएंगे, कि जिनकी ऊँटनियों ने सफ़र जब शुरू किया होगा तो वो बहुत ही फरबा होंगी, लेकिन तवील सफ़र की वजह से, मुसाफत की वजह से वो पतली हो चुकी होंगी। और वो आए वअज़्ज़िन फ़िन्नास बिलहज यातूक रिजालन वअला कुल्लि ज़ामिन यातीन मिन कुल्लि फज्जिन अमीक लियशहदू मनाफिअ लहुम, ताकि वो मुनाफे जो मुशाहिदा करें, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुनाफे रखे हैं हज के, और माशाल्लाह ये जो बैतुल्लाह के अंदर अल्लाह ताला ने जो मुनाफे रखे हैं, लियशहदू मनाफिअ लहुम, वयज़्कुरु इस्मल्लाह, और अल्लाह का जिक्र करें, फी अय्यामिन मालूमात, जो मालूमात के दिन है, यानी कौन से दिन, यौम तरबिया और यौम अरफा, यौम नहर, इसी तरीके से जो है फिर 11 ज़िलहज्जा, 12 ज़िलहज्जा, 13 ज़िलहज्जा, तो फी अय्यामिन मालूमात, और फिर अलामा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, और जो अल्लाह ताला ने चौपायों में से रिज़्क़ दिया है, यानी अपने जानवरों को ज़िबह करेंगे और कुर्बानी करेंगे, और वस्कुर इस्मल्लाह, के अल्लाह का जिक्र किस पे, अलामा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, एक मतलब इसका ये भी है कि अल्लाह के नाम से कुर्बानियाँ करेंगे, और जो जानवर अल्लाह ने अता किए हैं, जिनसे अल्लाह ताला ने हमारे लिए रिज़्क़ के का सबब बनाया है, तो फरमाते हैं कि खुद भी खाओ, फकुलू मिन्हा, उसमें से खुद भी खाओ, वाते अमुल बाइसल फकीर, और जो गरीब हैं, जो मजबूर हैं, जो लाचार लोग हैं, उनको भी खिलाओ। तो ये दिन जो है वो खाने के हैं, पीने के हैं, और खुशी के दिन है। इंसान कितना खाएगा, कितना पिएगा, ये सारा एक सेलिब्रेशन है, ये सारी जो है वो एक क्या है, ये सारा जो है वो एक ईद उल अज़हा का एक मंजर है। तो अल्लाह ताला हम सबको ईद की खुशियाँ अता फरमाए, अल्लाह ताला आप सब हजरात को भी ईद की खुशियाँ अता फरमाए, और अल्लाह ताला हमें अपना इरफान अता फरमाए। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आप ईद के दिन खुतबा दिया करते थे, उस खुतबे के अंदर आप बुनियादी तौर पर यही बातें इरशाद फरमाते थे, ए लोगो तक्वा इख्तियार करो, ए लोगो अल्लाह का खौफ इख्तियार करो, ए लोगो आपस में यूनिटी पैदा करो, ए लोगो आपस में इत्तेहाद पैदा करो, और ज़माने जाहिलियत की चीज़ों को छोड़ दो, आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ रहो। और फिर फरमाते थे कि देखो, इन्नी वज्जहतु वजिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्दा हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन, कि जो कुर्बानी करते हुए जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, ए अल्लाह मैं तेरी तरफ मुतवज्जे होता हूँ, इन्नी वज्जहतु वजिया लिल्लज़ी, उस रब की तरफ, फ़तरस समावाति वल अर्दा हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन, और मैं मुशरिक नहीं हूँ, मैं उस रब की इबादत करता हूँ जो आसमानों और ज़मीनों का खालिक है, जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया, वमा अना मिनल मुशरिकीन, इन्न सलाती व नुसुकी, मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी। उलमा कहते हैं इन्न सलाती व नुसुकी से मुराद ईद उल अज़हा की नमाज है, और व नुसुकी से मुराद जो है वो कुर्बानी है, व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और मेरी हयात और मेरी ज़िंदगी ये अल्लाह तेरे लिए है, ला शरीक ला, ए अल्लाह मैं तेरे साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता, वबिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन,
ये तो हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम कहते हैं कि मुझे इस बात का हुक्म दिया गया और मैं पहला मुसलमान हूँ। देखें ये फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह के कुर्बानी करते थे, और फिर अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी, ए अल्लाह तू मुझसे इसको कबूल फरमा, और मिन उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी उम्मत से, मिन अहल बैत मेरे घर वालों से, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से, अपने घर वालों की तरफ से, पूरी उम्मत की तरफ से जो है कुर्बानी पेश किया करते थे। आपने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अली हमेशा जो है दो दुम्बे ज़बह करना, एक मेरी तरफ से और एक अपनी तरफ से। तो लिहाजा और ये सारा जो कुर्बानी का जो कॉन्सेप्ट है ये क्या है नाज़रीन, ये सुन्नत इब्राहिमी है। आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोगों ने सुन्नत इब्राहिमी को अदा किया, और यहाँ यूके के अंदर तो इस तरह से मुमकिन नहीं है कि इंसान खुद से जानवर ज़बह करे, लेकिन लोगों ने मुख्तलिफ जो बुचर्स हैं उनके साथ कुर्बानी को बुक कराया, अक्सरियत ने अपने अपने मुल्कों के अंदर कुर्बानी को करवाया। तो अल्लाह ताला लोग बेशुमार मुल्क जो है उन्होंने तो आज जो है वो कुर्बानी कर ली है और ईद बना ली है, लेकिन अभी भी बहुत से मुल्क हैं जहाँ पे कल ईद को सेलिब्रेट किया जाएगा, तो वहाँ पे कुर्बानी पेश की जाएगी अल्लाह के दरबार में। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला खैर व आफियत के साथ और अल्लाह ताला सुन्नत इब्राहिमी को जिंदा करते हुए इस जज्बे के साथ जो है अल्लाह ताला इस कुर्बानी को कबूलियत अता फरमाए। तो लिहाजा नाज़रीन इन दिनों के अंदर जैसे कि मैंने अर्ज किया था कि ये अय्याम नहर हैं, कुर्बानी करने के दिन हैं, और ये अय्याम तशरीक हैं, तकबीरात पढ़ने के दिन हैं। तकबीरात हर हर नमाज के बाद हर मुसलमान जब नमाज खत्म कर ले तो जोर से तकबीरात उसमें पढ़नी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये तकबीरात का एहतमाम करना है। इंशाल्लाह आप सब हजरात भी करेंगे, हम भी करेंगे, अगर मेरे अल्लाह ने चाहा तो जो है वो हमारी खवातीन भी जो है इस बात का एहतमाम करेंगी कि तकबीरात पढ़ें, लेकिन धीमी आवाज के अंदर। और इसी तरीके से जो है इन दिनों के अंदर खूब अल्लाह का जिक्र करना है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जो अय्याम है ये तस्बीह के अय्याम है, ये तकदीस के अय्याम है, ये तहमीद के अय्याम है, ये तकबीरात के अय्याम है। और ख़ास तौर पर नाज़रीन इस वक्त के अंदर क्योंकि अल्लाह ताला ने इन दिनों को जो फजीलत अता फरमाई है ये अय्याम मालूमात के तहत, अलहज अशहर मालूमात, के हज जो है वो मालूम महीनों के अंदर होता है, तो इन दिनों के अंदर क्योंकि हज की इबादत की जा रही होती है, और आज अल्हम्दुलिल्लाह हुज्जाज किराम जो है उन्होंने, उनके यहाँ आज यौम नहर था, उन्होंने तवाफ़ ज़ियारत किया होगा, उन्होंने जो है वो हलक किया होगा, उन्होंने रमी की होगी, और आज वो मीना के अंदर अभी क़याम कर रहे होंगे, तो या तवाफ़ ज़ियारत कर रहे होंगे। तो असल तो हुज्जाज किराम हैं कि जिनके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों का बरकतों का नुज़ूल होता है, और कल उन्होंने वुकूफ़ अरफा को अदा किया, और कल रात जो थी उन्होंने मुज़दलिफ़ा के अंदर गुजारी, और आज जो है अल्हम्दुलिल्लाह फ़राइज़ को अदा किया। असल तो ये सारा का सारा जो जो मंजर है पूरी दुनिया के अंदर, ये मंजर तो हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम, हजरत इस्माइल अलैहि सलाम और हजरत हाजरा सलाम अल्लाह अलैहा कि वो हरकात हैं, वो आमाल हैं, वो उनके अफाल हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने इतना पसंद किया कि अल्लाह ताला ने उनको इस हज का रुकन बना दिया। तो लिहाजा आज हुज्जाज किराम भी वहाँ मौजूद हैं और मीना के अंदर कल सुबह जो है वो जमरात की रमी करेंगे, और कल तीनों जमरात की रमी की जाएगी। 10 ज़िलहज्जा को सिर्फ जमरा अकबा की रमी की जाती है, और 11 ज़िलहज्जा और 12 ज़िलहज्जा को जो है तीनों जमरात की रमी करेंगे और अपने फरीजे को अदा करेंगे, और उसके बाद इंशाल्लाह जो है वो हज मुकम्मल हो जाएगा, फिर जो है वो तवाफ़ विदा करेंगे, उसके बाद जो है अपने अपने मुल्कों की तरफ रवा दवा होंगे। और बहुत सारे लोग जिन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की ज़ियारत कर ली वो अपने अपने मुल्कों की तरफ या अपने शहरों की तरफ रवा दवा होंगे, और जिन्होंने नहीं की वो इंशाअल्लाह मदीना मुनव्वरा में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अशरफ पे हाजिरी देंगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मन ज़ारा कब्री फ़क़द वजबत लहु शफ़ाअत, जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की उस पर मेरी शफ़ात वाजिब है। तो यानी मन ज़ारा कब्री फ़क़द ज़ारनी, जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की उसने मेरी ज़ियारत की, और जिसने मेरी ज़ियारत की फ़कत वजब लहु शफ़ाअत, उसके लिए मेरी शफ़ात जो है वो वाजिब हो गई। तो लिहाजा नाज़रीन ये बड़े मुबारक अय्याम है, मुझे पूरा यकीन है
आप हजरात भी माशाल्लाह अपने घरों के अंदर ईद को सेलिब्रेट कर रहे होंगे और माशाल्लाह घरों के अंदर दावतों का एहतमाम हो रहा होगा और मेहमानों का आना जाना होगा और आप जा रहे होंगे, घर में लोग आ रहे होंगे और ईद इसी चीज का नाम है। ईद को ईद जो है वो किस चीज का नाम है? खाने का, पीने का, मिलने का, जुलने का, नफरतों को खत्म करने का नाम है। तो लिहाजा मेरी आप हजरात से गुजारिश ये है कि अपनी जिंदगियों को पुरसकून बनाए, अपनी जिंदगियों को यानी इत्मीनान से भरपूर जिंदगी बनाए। अगर इंसान जो है वो अल्लाह के दीन के मुताबिक और शरीयत के मुताबिक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक जिंदगी गुजारता है तो गोया के वो उसकी जिंदगी के अंदर अल्लाह ताला बरकतें अता करता है, अल्लाह ताला अपनी रहमतें अता करता है। तो ये तो अय्याम ही जो है बरकतों के अय्याम है और ये तो अय्याम ही जो है वो खुशी के अय्याम है, क्योंकि इसमें इन दिनों के अंदर एक बहुत बड़ी जो है वो सुन्नत को अदा किया जाता है। सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, ये तुम्हारे वालिद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अल्हम्दुलिल्लाह 1400 साल से मुसलमान जो है वो इस फरीजे को अदा कर रहे हैं और खूब जोश के साथ और जज्बे के साथ अदा करते हैं। यकीनी तौर पर जब इतने करोड़ों लोग एक काम करें तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ खराबी भी आती है, कई मसाइल भी पैदा होते हैं, लेकिन मसाइल हर चीज के साथ, हर चीज के साथ इश्यूज होते हैं। हमें इश्यूज को हल करना चाहिए, मसाइल को हल करना चाहिए। मसाइल की वजह से जो असल चीज है उसको नहीं छोड़ते। कोई इंसान छोड़ता है? जब इंसान सफर कर रहा हो तो सफर करते हुए कभी गाड़ी का टायर भी पंचर हो जाता है, तो गाड़ी का टायर पंचर होता है तो हम गाड़ी रोक लेते हैं, टायर को चेंज करते हैं, गाड़ी खराब हो जाती है गाड़ी सही करते हैं। ये नहीं करते कि जी मंजिल को अब छोड़ दें, सफर मुनकते कर दें और वापस हो जाएं कि नहीं जी अब हमने नहीं जाना, ऐसा नहीं होता। तो कई दफा कई और मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो इसी तरीके से जब एक अमल हो रहा होता है तो उस अमल के अंदर कहीं ना कहीं कोई खराबियां भी पैदा हो गई होती हैं, लेकिन उलमा का काम यह है कि वो उन खराबियों की निशानदेही करें और उन खराबियों को दूर करें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि आप उस अमल को ही खत्म कर दें, ऐसा नहीं होता। इसी तरीके से हज के अंदर होता है, इसी तरीके से ईद के याम के अंदर होता है, इसी तरीके से जो है वो अपना कुर्बानी के अंदर होता है। ये सारी चीजें हैं और इन चीजों के साथ सिर्फ क्या है, इंसान जो है वो अपने आप को गुनाह हो सकता है, इंसान जो है अल्लाह की नाफरमानी से अपने आप को बचाए, इंसान जो है कोशिश करे कि अगर उससे गलती हो गई, अगर उससे कोई गुनाह हो गया है तो फौरन माफी मांगे, फौरन तौबा कर ले, अल्लाह ताला से माफी मांगे, अल्लाह ताला माफ कर देंगे। और ईद अजहा का दिन जो है ये तो है ही बड़ा बाबरकत दिन, बहुत ही मुबारक दिन है। इस दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतें खासा मतवज्जे होती है। ईद के दिन तो अल्लाह ताला जो है वो ईदगाह में जो लोग नमाज पढ़ रहे होते हैं और जब नमाज से कम्प्लीट होते हैं तो अल्लाह ताला उनके लिए मगफिरत का ऐलान करते हैं, अल्लाह ताला उनके लिए जो है वो गुनाहों की मगफिरत और गुनाहों को नेकियों से बदलने का ऐलान फरमाते हैं। ये एक बहुत बड़ी सआदत की बात है और अल्लाह ताला की तरफ से ये सआदत हम सब मुसलमानों को अल्लाह ताला ने अता की। तो लिहाजा इंशाअल्लाह इसी तरीके से ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा और क़यामत तक जारी और सारी रहेगा। हुज्जाज किराम भी जो है वो अपने अपने जो उनके मकाम हैं, खैमे हैं, वहाँ पर इस वक्त मौजूद होंगे, जिक्र अजकार में लगे होंगे, दुआओं में लगे होंगे, मुनाजात में लगे होंगे और अल्लाह ताला के दरबार में हाजिरी लगा रहे होंगे और अल्लाह ताला से अपने आने की जो जो उसकी कबूलियत की दुआ मांग रहे होंगे कि अल्लाह हम आए हैं, अल्लाह तो हमें कबूलियत अता फरमा, तो हज मकबूल अल्लाह ताला उनको अता फरमाए। अता अल हज्जुल मबरूर लैस लहू जज़ाउन इल्लल जन्ना, हज मबरूर क्या है, उसकी जजा क्या है, सिर्फ सिर्फ जन्नत है और जन्नत अल्लाह की रजा का मकाम है। जो तो हज है ये सारा इसके अंदर ये आशिकाना आमाल है। हज के अराकीन आप देखें, यानी इंसान अकल जो है कहते ना कि हज जो है वो इसकी जो अफाल है, इसके जो अराकीन है वो अकल में नहीं आने वाले, उसका ताल्लुक अकल से नहीं है, उसका ताल्लुक नकल से है, उसका ताल्लुक जो है वो कल्ब से है, दिल से है, उसका ताल्लुक जो है वो मोहब्बत से है, उसका ताल्लुक जो है वो इश्क से है जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत से किया, जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का था, फिर जो हजरत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा का था। तो सारे अफाल आप देखें, इसके अंदर आप अहराम बांधने से लेकर तवाफ करना, इसी तरीके से जो है इस वकूफ आरफा करना,
फिर मुजदलफा का वकूफ करना, फिर वहां से कंकरियों को उठाना, फिर वहां से मीना के अंदर आना और फिर जमरात उकबा की, जमरा उकबा की रमी करना, फिर उसके बाद कुर्बानी करना, फिर उसके बाद हलक करवाना, फिर उसके बाद जो है तवाफ ज़ियारत करना, फिर मीना के अंदर रात को क़याम करना, फिर इसी तरीके से जो है 11 ज़िलहज्जा को दोबारा रमी करना, फिर 12 को दोबारा रमी करना। ये सारे अफ़ाल क्या हैं? ये सारे अफ़ाल देखिए, इसके अंदर कहीं पे भी अल्लाह ताला ये नहीं कह रहा कि भाई आप रोज़े रखें, ये नहीं कह रहा कि आप नमाजें पढ़ें, ये नहीं कह रहा अल्लाह ताला जो है वो आप सदका दें। आप क्या कर रहे हैं? ये सारे अमाल, और ये अमाल जिंदगी में आपने एक दफ़ा करने के फ़र्ज हैं। तो क्यों? ताकि अपनी वाबस्तगी, अपनी जो आपका और आपके अल्लाह का जो वायदा है, उस वायदे को जो आपने किया है उसको आपने पूरा करना है। कहते हैं योम अरफा के दिन जो है वो अल्लाह ताला ने उस दिन तमाम के तमाम इंसानों की अरवाह से अल्लाह ताला ने ये वादा लिया था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? कालू बला शहीदना, सब ने इस बात का इकरार किया था कि कालू बला शहीदना, कि भाई बिल्कुल आप हमारे रब हैं। तो देखें, जब हमने ये अहद कर लिया, जब हमने ये वादा कर लिया, इतना अजीम शान ये वादा है कि किस बात का, कि अल्लाह तू मेरा रब है और ए अल्लाह हम तेरे हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करेंगे, तेरे सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे। यानी या अय्युल्लज़ीना आमनू औफू बिलउक़ूद, ए ईमान वालों जो वादे किए हैं उनको पूरा करो। वादा, सबसे पहला वादा क्या है मुसलमान का, एक मोमिन का वादा ये है कि वो अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करता, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता, अल्लाह के साथ किसी को किसी मामले के अंदर भी हाजत रवा मुश्किल कुशा नहीं समझता। वो अपनी तमाम हाजतों को, वो अपनी तमाम मुरादों को, वो अपनी तमाम जो है जो उसकी भी ज़रूरतें हैं, जो उसके मसाइल हैं, वो किसके सामने पेश करता है? वो अल्लाह के सामने पेश करता है। अल्लाह, अल्लाह कहते हैं मैं तुम्हारा खालिक हूँ, तुम्हारा मालिक हूँ, जब मैंने तुम्हें पैदा किया और मैं ही तुम्हारा मालिक हूँ, मैं ही तुम्हारा राजिक हूँ, तो फिर मेरी इबादत भी मेरी ही हो और मेरे अलावा किसी की इबादत नहीं की। तो और हमने इस बात का इकरार किया, तो दुनिया के अंदर आए तो इंसान जो है वो दुनिया की जो चकाचौंध थी और जो दुनिया की रौनकें हैं, रोशनियाँ हैं और दुनिया के जो मामलात हैं, हाँ इधर आकर सारी इन चीज़ों को भूल गया। लेकिन अल्लाह ताला ने कितना करम फरमाया, अल्लाह ताला ने कितना फजल फरमाया कि अंबियाए किराम का सिलसिला जारी फरमाया और इस उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह का कितना फजल हुआ कि अल्लाह ताला ने मुझे, आपको, हम सबको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। ये अल्लाह का फजल है नाज़रीन, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। ये सारी बरकतें, ये सारी खुशियाँ, ये सारी जो आपको रौनकें नजर आ रही हैं कायनात के अंदर, ये मेरे आका सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में है, तुफैल में है। और मैं और आप कितने खुश नसीब हैं कि हम मुसलमान हैं, हमारा माथा जो है अल्लाह के अलावा किसी के सामने झुकता नहीं, ये पेशानी जो है किसी के आमने सामने जो है इसको हम जमीन पर टिकाते नहीं सिवाय अल्लाह रब्बुल इज्जत, यानी किसी गैर अल्लाह के सामने। ये अल्लाह का कितना फजल है कि अल्लाह ताला ने मुझे और आपको ये मकाम अता किया, ए इंसान तुझे अल्लाह ताला ने अपने लिए पैदा किया है और पूरी कायनात को अल्लाह ताला ने तेरे लिए पैदा किया, तू इस कायनात में तू अल्लाह का खलीफा है। तो जब कायनात के अंदर तू अल्लाह का खलीफा है तो तू कायनात के अंदर किसी भी शय को, चाहे वो मादी शय हो, चाहे वो गैर मादी शय हो, चाहे वो जीरो हो गैर जीरो हो, तुझे किसी के सामने अपने हाथों को नहीं फैलाना, अपनी पेशानी को नहीं झुकाना, तूने उसके सामने जो है अपने जो पल्लू है उसको नहीं फैलाना, अपने दामन को नहीं फैलाना। क्यों? कि तू इस कायनात में तू अल्लाह का खलीफा है, तू इस कायनात में अल्लाह ताला ने तुझे अपना नायब बनाया। तो ये इंसान को अल्लाह ताला ने कितना बड़ा शर्फ दे दिया कि वलकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, कि हमने इंसान को अहसन तकवीम पर पैदा किया। वलकद करमना बनी आदम, कि हमने बनी आदम को इज्जत अता की। अल्लाह ताला कहता है कि मैंने बनी आदम को इज्जत अता की, कि ये सारी कायनात मैंने उसके लिए पैदा की। तो अब अल्लाह ताला ने जब हमें इतना हाई स्टेटस दिया है तो हमें उसको मेंटेन करना होगा, हमें इस पूरे
प्रोटोकॉल को फॉलो करना होगा। इसलिए अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा नापसंद शख्स वो है जो शिर्क करता है। अल्लाह कहते हैं मैं सारे गुना माफ कर सकता हूँ, सारी कोताहियां खताएं दरगुजर कर सकता हूं, लेकिन मैं शिर्क को माफ नहीं। क्यों? कि शिर्क ये है कि आप अल्लाह के सामने किसी को ला के खड़ा करते हैं, अल्लाह के साथ किसी को खड़ा कर देते हैं, और अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं है। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और नाज़रीन इंशाल्लाह इस स्पेशल ट्रांसमिशन में मैं आपके साथ हूँ। हमें मुख्तसर से ब्रेक की तरफ जाना है, इंशाल्लाह ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और आप हजरात से गुफ्तगू करेंगे। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين आपके जो फिर स्पेशल ट्रांसमिशन में खुश आमदेद करता हूँ। और ईद का दिन है और अल्हम्दुलिल्लाह हम ईद भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। मेरा तो कोई दिन आप हजरात के बगैर मुकम्मल नहीं होता, चाहे वो ईद उल फितर का दिन हो, ईद उल अज़हा का दिन हो, यौम अरफा का दिन हो, जो भी खुशी के अय्याम हैं और जो इस्लामी अय्याम हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा और आपका तो साथ रहता है। अब तो ऐसा लगता है जैसे मैं और आप बस एक खानदान है, एक फैमिली है। और आज माशाल्लाह आप हजरात के घरों में, अक्सर के घरों में जो है दावतें हो रही होंगी, और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैंने भी बड़ा अच्छा दिन गुजारा। सुबह हमने ईद की नमाज पढ़ी पार्क के अंदर माशाल्लाह पूरी फैमिली के साथ, और उसके बाद जो है वो हमारे जो सास साहिबा हैं उनके घर में माशाल्लाह उनके बच्चे सारे जमा होते हैं, तो उनके यहाँ जमा हुए, नाश्ता किया और वहीं पर रहे। फिर उसके बाद घर आए और अभी इंशाल्लाह आप हजरात के साथ ईद गुजार रहा हूँ मैं। और फिर इंशाल्लाह भी हमारे दोस्त हैं उनके यहाँ बारबेक्यू है, एक दूसरे दोस्त हैं उनके यहाँ बारबेक्यू है, दावत है, तो इंशाल्लाह थोड़ा टाइम उधर थोड़ा टाइम उधर, और एक और जगह भी जाना है, अगर टाइम मिला तो वहाँ भी चले जाएंगे। तो इंशाल्लाह यही है, ईद इसी का नाम है। और आज जो है वो अपना क्रिकेट मैच भी हो रहा है भाई, क्योंकि हमारे घर में क्रिकेटर मौजूद है ना, तो क्रिकेट जहाँ हो रही हो तो फिर सारी चीजें साइड पे हो जाती हैं। तो माशाल्लाह आप हजरात जो है, जो लड़के हैं नौजवान हैं माशाल्लाह, वो उसको भी इंजॉय कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला आप हजरात को बरकत अता फरमाए जी। देखते हैं हमारे साथ कॉलर फोन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जी साहब, आपको और दो बिलियन मुसलमानों को ईद मुबारक। खैर मुबारक जी, आपका बहुत शुक्रिया। आपकी थोड़ी सी एक रहनुमाई चाहिए। एक आदमी को सिर्फ 2 साल पहले हज उस पर वाजिब हुआ और उसने मुसम्मम इरादा कर लिया मैं जाऊंगा, लेकिन 2 साल वो कोरोना की वजह से नहीं जा सका और इस दरमियान में उसकी वफात हो गई, तो वो किस कैटेगरी में आएगा? उसके अल्लाह ताला की जात उसके साथ क्या मामलात करेंगे? सिर्फ छोटा सा सवाल है, और फिर दोबारा सब कोई ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला आपको बहुत बरकत अता फरमाए और खैर मुबारक जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा देखें, ये जो हुज्जाज किराम हैं, एक सहाबी के बारे में आता है कि उन्होंने अहराम बांधा और वो ऊँटनी से गिरने की वजह से उनका इंतकाल हो गया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये माशाल्लाह क़यामत तक हर हज पे इसी तरह से इनको सवाब मिलेगा, और जब हशर का मैदान होगा तो अल्लाह ताला इनको ऐसे उठाएगा। तो ये बड़ी फजीलत की बात है। और जिन हजरात ने देखें, अगर किसी शरई उजर की बिना पर कोई इंसान नहीं जा सका, तो शरई उजर तो था ये, यानी पेंडेमिक शरई उजर है ना, क्योंकि तो इजाजत ही नहीं है। जिसके पर हज फर्ज है वो अगर जाना चाहे तो वो जा ही नहीं सकता, यानी वो मुमकिन ही नहीं है कि वो जा सके। तो लिहाजा अब क्या करें? तो उसमें दो चीज़ें हैं। अगर वो शख्स जो है वो इंतकाल कर जाता है, तो यकीनी तौर पर उसको उस वक्त तक, यानी अगर वो वसीयत करके जाता है कि भाई अगर मेरा हज बदल करवाया जाए
और उसका जब हज बदल हो जाता है तो यकीनी तौर पर उससे फिर इस हवाले से सवाल नहीं होगा। और अगर वो वसीयत नहीं करता और उसके वरासा जो है वो हज बदल करवाते हैं उसका या करते हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि उससे इस हवाले से सवाल नहीं होगा। और अगर वो वसीयत भी नहीं करता, उसके वरासा भी नहीं करवाते, तो फिर कयामत के दिन उससे जो है इस बारे में सवाल होगा। क्योंकि हमारे नज़दीक जब हज फर्ज हो जाता है तो हज को डिले नहीं करना चाहिए। अब अगर किसी ने डिले किया और वो नहीं कर सका तो वहाँ उसकी अपनी ज़ाती जो है वो क्या थी, ज़ाती सुस्ती थी, काहली थी, तो वो सुस्ती की वजह से नहीं गया, तो फिर उससे डायरेक्ट सवाल होगा कि भाई तुमने क्यों नहीं किया। और यहाँ पे सुस्ती तो नहीं थी, यहाँ पे तो एक हुकूमती तौर पर वो नहीं जा सकता था, तो लिहाजा जब हुकूमती तौर पे नहीं जा सकता था तो अब उसके लिए लाजमी है या लाजमी था, तो इंतकाल कर गया, तो उसको वसीयत करनी चाहिए थी। तो वसीयत के मेरे बाद अगर मैं नहीं हज कर सका तो हज बदल मेरी तरफ से करवाया जाए। तो लिहाजा जब इंशाल्लाह वह हज बदल उसका अदा हो जाएगा तो मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे पूरा यकीन है मेरा कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसके लिए खैर का मामला फरमाएंगे और अल्लाह ताला उससे सवाल नहीं पूछेंगे। देखें, और दूसरे आइमा के नज़दीक, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक तो ये है कि हज जब आप मतलब उसको डिले कर सकते हैं कुछ मामलात की बिना पर, तो आप जब हज कर लेते हैं तो आपको गुना नहीं मिलता। ठीक है, एक इंसान उसको ऊपर 10 साल पहले हज वाजिब हो गया, फर्ज हो गया, अब वो डिले कर रहा है कर रहा है कर रहा है, उसने 10 साल डिले कर दी, 15 साल डिले कर दिया, उसने 20 साल डिले कर दिया। अब 20 साल जब डिले किया नाज़रीन, तो 20 साल के बाद उसने जब हज किया तो उससे ये डिले करने का जो है वो कोई मुआखजा नहीं होगा। ये अहनाफ का एक स्कूल ऑफ थॉट है, उनका एक, क्योंकि उसने हज कर लिया है। लेकिन और आइमा के नज़दीक बड़ा नाजुक मामला है, वो कहते हैं कि अगर आप डिले करते हैं और विदाउट एनी रीज़न, यानी कोई रीज़न नहीं है और आप डिले कर रहे हैं, तो आपको गुना मिलेगा, यानी ये डिले करना आपके लिए जायज़ नहीं है। इसलिए आप देखें कि इंडोनेशिया मलेशिया के मुसलमान जो शवाफे हैं, श्रीलंका के मुसलमान, वो आप देखें बहुत ज़्यादा तादाद में आपको नज़र आएंगे, और जवानी में आते हैं, उनके यहाँ तो शादी के बाद पहला काम यही करना होता है कि भाई हज करना, पहला काम ये होता है हज करना, हज करना। तो लिहाजा हमारे यहाँ ये है, थोड़ी सी सुस्ती है, हम लोग जरा जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के लोग हैं, हमने ये जहन में बिठा लिया है कि हज जो है वो सबसे आखिरी काम है, और बस बस हज जो है वो उस जमाने में जिसको सजा भी देनी होती थी ना, ये जो मुगल थे ना, जिसको सजा देते थे ना, उसको कहते थे इसको हज पे भेज दो। इसका मतलब ये होता था कि बस ये गया, बीच में ही इसको ख़त्म कर देते थे, या हज पे गया वापस नहीं आएगा, तो या बस इसका काम ख़त्म। तो इसी तरह से हमारे जहनों में भी है कि भाई अब जब बिल्कुल उसका उसका उसकी दो खराबियां हैं, वो क्या, नंबर वन एक ये है कि देखें, एक तो इंसान की उम्र बढ़ चुकी होती है और इंसान जो है फितरी तौर पर तबी तौर पर कमज़ोर हो चुका होता है। जब वो कमज़ोर हो चुका हो तबी तौर पर, और वो अराकी ने जो हज हैं उनको सही तौर पे अदा नहीं कर सकता। हज सारे की सारी जो इबादत है, इट्स ऑल अबाउट क्या है, हार्डशिप। आपको फिजिकल एक्टिव होना है, फिजिकल इन्वॉल्व होना है। आप सारी हज के अराकीन देखें, आप तवाफ़ से शुरू करें, अब तवाफ़ जो है तवाफ़ कुदूम 7 चक्कर आपने लगाने हैं, देखें अब 7 चक्कर तवाफ़ के, फिर इसी तरीके से आपने जो है 7 चक्कर हज के दिनों में बहुत मुश्किल काम, उसमें प्रैक्टिकली क्या है, आप इन्वॉल्व हैं, आप पैदल चल रहे हैं, पैदल चल रहे हैं। इसी तरीके से आपने फिर सफ़ा और मरवा के 7 चक्कर लगाने, सफ़ा और मरवा उसके अंदर भी इंसान थकता है, फिर उसके बाद जो है फिर दोबारा आपने तवाफ़ करने हैं, फिर आपने जो है वो वकूफ़ अराफा करना है, फिर वकूफ़ अराफा के बाद वकूफ़ मुज़दलिफ़ा करना है, फिर आपने रमी करनी है, रमी के ये सारी चीज़ें फिजिकल फिटनेस मांगती हैं। तो लिहाजा आप जब वहाँ जाते हैं, हम देखते हैं वो लोग जो बड़ी उम्र के हैं, बड़े बेचारे मुश्किल में होते हैं, बड़ी तकलीफ में होते हैं, वो हज को सही मानों में इंजॉय नहीं कर रहे होते, क्योंकि वो एक इंसान जब फिजिकली तकलीफ में हो
तो वो किसी चीज को, जब इंसान बीमार हो गया, जब वो बूढ़ा हो गया है, तो वो कहाँ पे जो है वो इस तरीके से जो है वो हज को करेगा। तो एक खराबी ये होती है। और दूसरी खराबी क्या है कि दूसरी खराबी ये है कि भाई आपको क्या इस बात का यकीन है कि आप जो है वो जिंदा रहेंगे। मैं डिले कर रहा हूँ, आप डिले कर रहे हैं कि भाई अगले साल करेंगे, अगले साल करेंगे, क्या पता भाई अगला साल आएगा नहीं आएगा। तो अब आपने उसको डिले कर दिया, तो डिले करेंगे तो डिले करने से ये खराबी लाजमी आएगी। तो इस चीज, इस हवाले से जो है वो आप हजरात में थोड़ा सा जो है इसको इसको समझना है। तो अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए जी। अल्लाह ताला जो है वो अपना फजल फरमाए, अल्लाह ताला अपना करम फरमाए। इसीलिए आप देखें कि दूसरे जो ममालिक के जो लोग हैं उनके अंदर खास तौर पे मैंने देखा है कि वहाँ पे जो मलेशिया और इंडोनेशिया के जो लोग हैं, मलेशिया के लोग हैं, इंडोनेशिया के लोग हैं, ये हजरात जो है आपको यंग यंग नजर आएंगे माशाल्लाह। साउथ अफ्रीका से जो लोग आते हैं, मुसलमान आते हैं, और देखें यंग होते हैं, पूरे आपको दुनिया से मुख्तलिफ ममालिक से आपको लोग नजर आएंगे, वो यंग नजर आएंगे माशाल्लाह, और बड़े उनके अंदर एनर्जी होती है। तो फिर वो हज को इंजॉय भी करते हैं और तमाम अरकान को, अफाल को सही तौर पे अदा भी करते हैं, और फिर वो हज उनके लिए बाइस रहमत भी होता है। तो लिहाजा कोशिश ये की जाए कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो हमें कि भाई हम जवानी के अंदर हज करें और डिले नहीं करें, डिले नहीं करना चाहिए। तो हज तो है ही, लेकिन वलिल्लाहि अलन्नास हज्जुल बैत, कि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, लोगों पर अल्लाह का ये हक है। वलिल्लाहि अलन्नास हज्जुल बैत, कि वो उसके घर का हज करे। वलिल्लाहि अलन्नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, जो इस बात की इस्तेआत रखता है, जो वहां तक पहुंचने की इस्तेआत रखता है। मन इस्तता इलैहि सबीला वमन कफरा فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, और जिसने इनकार कर दिया। अब देखें यहाँ पे इरशाद फरमाया वमन कफारा, जिसने इनकार किया, فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, तो अल्लाह ताला तमाम के तमाम आलमीन से गनी है। فَإِنَّ اللَّهَ, बेशक अल्लाह गनी है। गनी किसको कहते हैं? देखें गनी उसको कहते हैं जिसके सारे मोहताज हों, जो सबको देने वाला हो, सबको देने वाला, उसको कहते हैं गनी। जिसकी तरफ सबकी एहतियाज हो और वो किसी का मोहताज ना हो, उसको किसी की जरूरत ना हो। कुरान में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया या अय्युहन नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह, ये लोगो तुम अल्लाह के नजदीक फकीर हो। वल्लाहु अल-गनीयुल हमीद, अल्लाह गनी है, अल्लाह हमीद है, गनी, अल्लाह गनी है। इन यशा युज़हिबकुम वयाति बिखल्क़िन जदीद वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़, अगर तुम अल्लाह की इबादत करना छोड़ दो, अगर तुम अल्लाह का नाम लेना छोड़ दो, तो अल्लाह ताला को भी नहीं पड़ी। अल्लाह तो गनी है, वो किसी का मोहताज थोड़ी है, हम सब मोहताज हैं उसके। इन यशा युज़हिबकुम वयाति बिखल्क़िन जदीद, तो वो तुम्हें ले जाएगा और किसी और मखलूक को लेके आएगा, किसी और कौम को लेके आएगा। वो कौम अल्लाह का नाम लेगी, अल्लाह का जिक्र करेगी, अल्लाह की बड़ाई बयान करेगी, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए निकलेगी। आप देखें कि आलम इस्लाम के अंदर जब से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दीन को लाए, मुख्तलिफ कबाइल, मुख्तलिफ कौमें, मुख्तलिफ नेशनैलिटीज, मुख्तलिफ बर आजम के लोग और मुख्तलिफ कलर्स के नस्ल के लोग इस्लाम में दाखिल होते गए और इस्लाम का नाम परचम बुलंद करते चले गए। पैगाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर पूरी दुनिया के अंदर फैलते गए। ये जो मावराउ नहर का एरिया है, जिसको अर्ज़े खुरासान कहा जाता है, ये उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये इसको सारे को कहते हैं मावराउ नहर। ये ईरान, ये सारे जो एरिए हैं इनको बलूचिस्तान, सिस्तान, इसको कहते हैं अर्ज़े खुरासान, मावराउ नहर, नहर के उस पार का एरिया। ये लोग अरब नहीं है, ये अरब नहीं है, ये आजमी है, लेकिन इन्होंने किस तरीके से इस्लाम को पकड़ा, इस्लाम के परचम को थामा, किस तरीके से इन्होंने पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम का परचम लहराया। ये इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह, इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, ये सारे मावराउ नहर के इलाके के लोग थे। किस तरह से इन्होंने दीन की खिदमत की, अल्लाह ताला ने इनसे दीन की खिदमत ली। इयशा युज़हिबकुम वयाती बिखल्क़िन जदीद, तो अल्लाह ताला दूसरी मखलूक को लाए।
अगर तुम दुनिया परस्त होते हो जाओ, अल्लाह को नहीं पड़ी। ये दीन जो है किसी अरबी का मोहताज नहीं है, किसी अजमी का मोहताज नहीं है, ये दीन जो है ये किसी भी इंसान का मोहताज नहीं है। इन्नल्लाह युअय्यिदु बिद्दीन बिरजुलिन फासिक, अल्लाह ताला इस दीन की को मजबूत करता है, ताकत अदा करता है बिरजुलिन फासिक, एक फासिक आदमी से अल्लाह ताला वो काम ले लेता है कि जो बड़े बड़े उलमा से नहीं ले सके, जो बड़े बड़े उलमा नहीं कर सके, जो बड़े बड़े उलमा और मशाइख नहीं कर सके, तो अल्लाह ताला उनसे ले लेता है। अल्लाह ताला एक आम आदमी से काम लेता है, तो ये दीन किसी का मोहताज नहीं। वमा ज़ालिका अलल्लाह बिअज़ीज़, और अल्लाह के ऊपर, वमा ज़ालिका अलल्लाह बिअज़ीज़, अल्लाह के ऊपर कोई भी क्या है, अजीज कहते हैं गालिब नहीं है, अल्लाह के ऊपर, अल्लाह के ऊपर कौन गालिब है, अल्लाह ताला सब पर गालिब है, तो अल्लाह के ऊपर कोई गालिब नहीं है। वमा ज़ालिका अलल्लाह बिअज़ीज़। लिहाज़ा नाज़रीन, ये तो सारा का सारा मामला है मेरा और आपका, और यही अल्लाह ताला जो फरमाया, वमन कफरा फइन्नल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन, जो कुफर करे, जो इनकार करे। अब यहाँ पे अल्लाह कहते हैं लोगों पर ये हक है, बुनियादी तौर पर, बुनियादी तौर पर लोगों के ऊपर ये हक है कि वो अल्लाह के घर की ज्यारत करे। क्यों? जब अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह ने इस कायनात को तुम्हारे लिए मुसख्खर किया, अल्लाह ने तुम्हें इस कायनात का खलीफा बनाया, अल्लाह ने तुम्हें इस कायनात के अंदर सारी नेमतें अता की, ये सब कुछ अता किया, तो अब उस रब का ये हक है कि तुम उसके घर की ज्यारत करो, तुम जाओ और जाकर अपनी वफादारी का इजहार करो। जब कोई बादशाह बनता है ना, कोई सरबराह मुमलिकत, तो वो क्या कहता है, बैत लेता है, हम वोट देते हैं ना आजकल, तो वोट देते हैं, वो बैत लेता है, कहता आओ मुझसे वफादारी का हल्फ उठाओ कि तुम मुझसे वफादार रहोगे, आओ। फिर प्रेसिडेंट हाउस के अंदर, पार्लियामेंट हाउस के अंदर ये मामलात तय होते हैं, तो अल्लाह कहता है कि जब तुम, मैं तुम्हारा रब हूं, तुम्हारा खालिक हूं, मालिक हूं, तो अब तुम पर ये हक है कि तुम मेरे घर की ज्यारत आओ। तो लिहाजा नाज़रीन, फिर हम मुसलमान जो है वो अल्लाह के घर की ज्यारत करते हैं। तो मन कफरा फइन्नल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी ही एक नाजुक हदीस है, बड़ी खतरनाक, उसके अंदर जो वईद है वो बहुत ही यानी ऐसी वईद है कि जिसको जब भी मैं इस हदीस को पढ़ता हूँ तो मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। क्या? कि मन मलक दादन और राहिलतन तुबल्लिगुहु इला बैतिल्लाह, कि मन मलक दादन और राहिलतन, जो मालिक है तोशे का, ज़ादन और राहिलतन, और जिसके पास सवारी है, तुबल्लिगुहु इला बैतिल्लाह, कि वो अल्लाह के घर तक पहुंच सकता हो, तो फला अलैहि अन यमूत यहूदियन औ नसरानिया। तो अब अल्लाह कहते हैं कि जब सारी चीजें तुम्हारे पास हैं, तुमको अल्लाह ने सवारी भी दे दी, तुमको अल्लाह ने तोशा भी दे दिया, अल्लाह ने नवाज दिया, अल्लाह ने सेहत दी, आफियत दी, सब कुछ दे दिया, अब तुम जब अल्लाह के घर की ज्यारत नहीं करते, तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारी अल्लाह के साथ वफादारी मुकम्मल नहीं है। ये बहुत सख्त वईद है। फला अलैहि, फिर अल्लाह के रसूल शास्त्र में फला अलैहि यमूत यहूदी या नसरानिया, फिर वो यहूदी होकर मरता है या नसरानी होकर मरता है, फिर मुझ पर उसकी जिम्मेदारी नहीं है। दो मतलब है, एक मतलब ये है कि यहूदी और नसरानी ही है जो अल्लाह के घर की ज्यारत नहीं करना चाहता, तो वो ये वही लोग हैं, और दूसरा ये है कि मुशरिकीन तो फिर अल्लाह के घर की ज्यारत करते थे, ये जो मुशरिकीन मक्का थे ये तो फिर अल्लाह के घर की ज्यारत करते थे, ये तो फिर हज करते थे, ये तो फिर जजीरतुल अरब में, सारे मुख्तलिफ इलाकों से, जजीरतुल अरब के मुख्तलिफ एरियों से जमा होकर ये हज करते थे, अगरचे इन्होंने जो है उसके अंदर रसूम और रिवाज को और बिदात को पैदा कर दिया था, लेकिन फिर भी ये तो अल्लाह के घर का जियारत तो करते थे ना, और जो नहीं करते वो कौन, यहूदी और नसरानी। ये बात आप जहन में बिठाएं, तो फिर क्या मतलब है, आप जो है वो वफादारी का ऐलान करते हैं, आप कहते हैं कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह का गुलाम हूँ, मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत का बंदा हूँ,
वो मेरा मालिक है, मेरा खालिक है, लेकिन उसके घर की ज्यारत नहीं करना चाहते, आप हज करना नहीं चाहते, आप वहां जाना नहीं चाहते, आप पूरी दुनिया में फिरना चाहते हैं, पूरी दुनिया के अंदर आप ट्रैवल करते हैं, लेकिन जब बात होती है बैतुल्लाह की ज्यारत की तो उस वक्त आप कहते हैं नहीं जी, मैं जो है मेरे पास वक्त नहीं है, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बहुत बिजी हूँ, अभी तो मुझे बहुत काम करने हैं, अभी तो यही जिम्मेदारियां हैं, अभी तो घर बनाना है, अभी तो बच्चे की शादी करनी है, अभी तो कैरियर बनाना है, अभी तो ये करना है, आप मुझे कह रहे हैं हज करो। तो हमारी प्रायोरिटीज में से ये हज बैतुल्ला प्रायोरिटीज में शामिल नहीं है, ये बात सही है, ये फैक्ट है। तो अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नेक्स्ट कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम हाजी साहब, हाउ आर यू टुडे? ईद मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह, माय सेल्फ आई एम फाइन, यू आर सेल्फ, यू ओके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। द क्वेश्चन दैट वी शुड ऑल मुस्लिम्स बी आस्किंग आवरसेल्व्स इज Why in the last 2 years Allah subhanahu wa ta'ala does not want us to come to Makkah, Medina and do Hajj? ਇਹ ਸਵਾਲ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੇ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆਵੀਏ? ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਤੁਸਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। अच्छा जी, ये जो भाई ने बड़ा अच्छा सवाल पूछा है कि भाई देखें, हम मुसलमान हैं और मुसलमान का बिलीव और यकीन क्या होता है कि अल्लाह के हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता, ये तो हमारा यकीन है, अकीदा है, और ये सारा निज़ाम अल्लाह के कंट्रोल में है। अच्छा, अब ये है कि जैसे भाई ने कहा कि 2 साल हो गए कि अल्लाह, देखें ये वाकई सोचने की बात है, क्या अल्लाह हमसे नाराज तो नहीं हो गया इज्तिमाई तौर पर? अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया के मुसलमानों को रोक दिया, जाओ बस, मेरा घर तुम्हारे लिए बंद है, तुम नहीं आ सकते। जाहिरी सबब कुछ भी हो, लेकिन जाहिरी सबब कुछ भी हो, चाहे वो जंग हो, चाहे वो बीमारी हो, चाहे वो पेंडेमिक हो, चाहे जिस किस्म के हालात हो, सफरी मुश्किलात हो, क्या ऐसा तो नहीं कि अल्लाह ताला ने नाराजगी का इजहार कर दिया, बंद जाओ, मुझे जरूरत नहीं है, मेरे घर पे आने की जरूरत नहीं है? ये बात तो है, ये तो हमें सोचना होगा। आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, अल्लाह ही नहीं चाहता मेरे घर में मेरी इजाजत के बगैर कोई दाखिल हो सकता है? मैं अगर चाहूं कि भाई फला ना आए तो क्या फला मेरे घर में आ सकता है? नहीं आ सकता ना, कैसे आ सकता है? आप दाखिल होकर दिखाएं किसी के घर में, आप मलका के महल के अंदर दाखिल होकर दिखा दें, आप नहीं जा सकते जब तक कि आपके रिलेशनशिप ठीक ना हो, आपके ताल्लुकात ठीक ना हो, जब तक उसको पता ना हो कि यह मेरे साथ कामिल वफादार है और मेरा एक मानने वाला है, जभी तो फिर वहां पे बुलावा आता है, जभी तो आप वहां दाखिल होते हैं। तो मुझे तो बिल्कुल ऐसे ही लगता है, जब मैं मक्का को देखता हूं कि मक्का जो है वीरान होता जा रहा है, वीरान इन द सेंस के अवाम की तरफ से, ऐसे तो वहां तो फरिश्तों का नुजूल होता है, वहां तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तजल्लियात का नुजूल होता है, वहां तो अल्लाह की रहमतों का नुजूल होता है, वो तो तजल्लियात रब्बानी का मरकज है, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा भाई मुझे जरूरत नहीं है। तो हम सबको जो जिन्होंने अभी तक देखें, एक तो 2 किस्म के लोग हैं ना, एक वो तबका है जिसने हज कर लिया, जिसने अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर दिया, जो हज करके आ गया, फरीजे को अदा कर दिया, उससे कोई मुतालबा नहीं, उससे इस्लाम का कोई मुतालबा नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई मुतालबा नहीं, और वो इस वईद में भी शामिल नहीं है, फला अलैहि यमूत यहूदिया व नसरानिया, वो इस वईद में शामिल नहीं है, उनसे अल्लाह का कोई मुतालबा नहीं, अल्लाह के रसूल का कोई मुतालबा नहीं। मुतालबा उन लोगों से है कि जिनके ऊपर हज फर्ज हो चुका हुआ है कई सालों से, और वो कमजोरी की बिना पर, सुस्ती की बिना पर, काहिली की बिना पर जो है उसको डिले करते रहे हैं, तो उनसे मुतालबा है। तो अल्लाह ताला कह रहा ठीक है, मैंने कहा ना गनी गनी वो होता है, वो कह रहा ठीक है, जब तुम्हें मेरी जरूरत नहीं है मुझे भी तुम्हारी जरूरत नहीं। ये तो हमारा एक अमूमी रवैया है ना, लेकिन ये हमारा एक अमूमी रवैया है कि भाई मुझे आपको मेरी जरूरत नहीं, तो जाओ मुझे भी आपकी जरूरत, हम तो यही करते हैं ना।
यानी हमारी तो तरबियत नहीं हुई। यकीन जानिए तरबियत नाम की चीज नहीं, मेरी तरबियत नहीं हुई। कल तो मेरा एक दोस्त मेरे पास आया, तो उसका कोई एक दो दोस्तों से, हालांकि वो उसके साथ ज्यादती हुई है, सम टाइम लोग ज्यादती करते हैं, मैं आपको बताऊं लोग ज्यादती करते हैं, उसके साथ हकीकतन ज्यादती, उसके कई दोस्तों ने उसकी पीठ पे छुरा घोंपा और वो बड़ा परेशान, हर वक्त जब भी मुझसे मिले उन्हीं का तस्करा करे, यार मैंने उनके साथ ये किया, मैंने उनके साथ ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, उन्होंने मेरे साथ ऐसे किया, मैंने उनको इतना फायदा पहुंचाया, मैं ये करता था उनसे, मुझे यकीन नहीं आता उन्होंने ऐसा किया, और ये हर वक्त। तो मैं उसको कहता था यार तू माफ कर दे, माफ कर दे, ये तू बोझ उठाकर चल रहा है, ये अपने ऊपर से इस बोझ को फेंक दे। तो वो कहता था नहीं नहीं यार मैं मुझसे समझ में नहीं आता। तो मैं भी कह कह के थक गया, मैंने उसको बोला यार तू कल आया रात को 12 बजे, 12 बजे आया, तो मुझे कहता है चलो आ गया। तो बैठा तो कहने लगा यार वो मैंने आज उसने भी मुझे बुलाया है, तो मैंने उसको कहा मैं थोड़ी देर के लिए शिरकत करूंगा। तो उसने कहा मैं फला फला जो दोस्त थे मेरे, जो अजीज थे जिनके साथ जिन्होंने मेरे साथ ये ज्यादती की, जुल्म किया, ये किया, वो किया, तो मैंने उनको माफ किया और मैंने उनको इन्विटेशन भेज दिए। तो वो जो है तो, और मुझे कहता मैं बड़ा रिलैक्स हो गया हूँ, मैं बहुत पुरसकून हो गया हूँ, और ऐसा लगता है मेरे ऊपर से एक बोझ उतर गया है। तो मैंने कहा यही तो है, और यकीन जानिए जिंदगी के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने आपको बहुत तकलीफ दी होती है, जिन्होंने आपको अजियत दी होती है, जो आपके जज्बात को नहीं समझते। देखिए आज का इंसान बड़ा बड़ा ही कमजोर है, हमारी जो अना है ना, हम कुर्बानियां तो कर रहे हैं, जानवरों की कुर्बानी कर रहे हैं, लेकिन हमारे अंदर एक जानवर है, हम उसकी कब कुर्बानी करेंगे, अपनी जो अपना जो नफ्स है इसको कब कुर्बान करेंगे, जो जो हमने अपने अंदर पाला हुआ है इसकी इसकी कुर्बानी कब करेंगे। असल चीज ये है, उसको भी कुर्बान करना है साथ साथ अपनी अना की, ये जो हम अपने एक अना के खौल के अंदर है ना, इसको भी हमने कुर्बान करना है। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन ब्रेक की तरफ जाते हैं इंशाल्लाह, अब ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ورحمة الله وبركاته ناظرين آپ کے دعا پھر स्पेशल ट्रांसमिशन में कुछ आमदेद करता हूँ। नाज़रीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया फ़ैज़ा अफ़स्तुम मिन अरफ़ातिन, कि जब तुम अरफात से फारिग हो जाओ, फ़ज़कुरुल्लाह इंदल मशारिल हराम, तो मशरे हराम के पास जाकर अल्लाह का जिक्र करो। ये मशरे हराम यानी मुज़दलफ़ा का जो एरिया है उसके पास एक जगह है, और अल्लाह कहता है वहाँ पर जाकर जिक्र करो। तुम जैसा ये मशर हराम पे क्या करते थे नाजिन, ये कुरैश ये बैठ जाते थे और महफिलें लगाते थे, आग जलाते थे और अपने आबाव अजदाद के तस्करे शुरू कर देते, कि मेरा वालिद ये शह सवार ये कारनामा अंजाम दिया, मेरा दादा, मेरा परदादा, मेरा नकड़ दादा, मेरा खानदान। वो कहते थे कि हर वक्त बस ये अपने बड़ों की बड़ाइयाँ बयान कर रहे। अल्लाह कहता नहीं, अल्लाह का जिक्र करो, फ़ज़कुरुल्लाह का जिक्र कुम आबाकुम औ अशद ज़िक्रा, बल्कि उनसे ज्यादा अल्लाह का जिक्र करो, तस्बीहात अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर कबीरा अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुभानल्लाह बुकरतन व असीरा अल्लाहुम सल्ली अला सय्यिदिना व नाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना व नाना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। ये जिक्र करो, अल्लाह का जिक्र करो, हुजूर पे दुरूद सलाम पेश करो, फिर वहां पे फमिन नास मन यकूल रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना लोग हैं वो वहां पे क्या कहते हैं, अल्लाह तू हमें दुनिया दे दे,
बनातीना फिर दुनिया, ए अल्लाह तो दुनिया दे दुनिया दे दुनिया दे, अल्लाह कहता है उनके लिए दुनिया ही मांगते हैं उनके लिए, वमा लहुम फिल आखिरति मिन खलाक, उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं, ये तो दुनिया ही मांगे जा रहे हैं। वमिनहुम मन यकूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वकीना अज़ाबन्नार, के एक तबका ऐसा है कि वो कहता है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वकीना अज़ाबन्नार, ये अल्लाह हमारी दुनिया में नेकी अता कर अच्छी कर दे, हमारी आखिरत भी अच्छी कर दे, वकीना अज़ाबन्नार, ए अल्लाह तू हमें जहन्नम के अदाब से बचा। तो अल्लाह कहता है ये है असल चीज, क्या है ये है कि आप अल्लाह से खैर मांगे, दुनिया के अंदर भी भलाई मांगे बेहतरी मांगे, आप आखिरत भी बेहतरी मांगे अल्लाह से भलाई मांगे, ये थोड़ी के बस दुनिया ही दुनिया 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 बस, तो दुनिया तो किसी की नहीं रही, ये तो दुनिया बेवफा है, यहाँ तो कोई नहीं रहा कोई नहीं रहा। हमारे दो दिन वो एक दोस्त के के, के, के जानने वाले थे, बड़ी प्रॉपर्टियां थी उनकी, बहुत प्रॉपर्टी, उनका इंतकाल हो गया, उसने मुझे बताया यार फलां का इंतकाल हो गया। अच्छा भी तो यार उसके तो बड़े घर थे, बड़ी जायदादें थी, बड़ी वो एम्पायर थी उसकी, बड़ा उसने बनाया, एंड क्या है एंड कबर है हाजरीन, अल्लाह ताला से दुनिया भी मांगे, कहते दुनिया हो ऐसी भाई ठीक है, इंसान को अल्लाह ताला किसी के आगे हाथ फैलाने की तो भाई इतनी हो कि भाई इंसान किसी के आगे हाथ ना फैलाए, अल्लाह ने दिया है ठीक है, खर्च करो खूब खर्च करो, अपने ऊपर खर्च करो, अपने बच्चों पे खर्च करो, अपने अजीज व करीब पे खर्च करो, अपने रिश्तेदारों पे खर्च करो और अपने दोस्त अहबाब पे खर्च करो, अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, तो ये तो फिर आपके लिए नेमत बन गई, ये रब बना आती ना फिर दुनिया हसना हो गया, ये हसना बन गई ना, हसना कहते हैं नेकी को, नेकी को ये तो आपकी क्या होगी नेकी बन गई, आपने वो इस पैसे को इस्तेमाल किया। वो अपना एक हमारे जानने वाले हैं, उन्होंने कुर्बानी करवाई अपने रिश्तेदारों को, वो रिश्तेदार जिनके घरों में कुर्बानी नहीं होती जो गरीब हैं उनको कहा कि भाई एक एक बकरा दो दो बकरे अपने आप लोग कुर्बानी करें, तो उन्होंने कुर्बानी की और उसने लिस्ट बनाई सबके कुर्बानी करवा दी। तो फिर फोन आया कि भाई वो एक फैमिली ऐसी है जो बड़े गरीब हैं और उनके बच्चे रो रहे हैं कि जी फलां के घर में बकरा आया है, उनके यहाँ कुर्बानी हो रही है, हमारे यहाँ नहीं हो रही, वो रो रहे हैं। तो उसने अल्लाह की बंदी ने कहा फौरन कि भाई उसके घर पे भी जो है कुर्बानी होनी चाहिए। अब आप देखें कि अल्लाह ने नवाजा, अल्लाह ने दिया, तो किस तरह से बच्चों के चेहरों पर खुशियाँ, उनके घरों में कुर्बानियाँ हो रही हैं, अब वो कितना उसके लिए दुआ वो होंगे दुआएं कर रहे होंगे। देखें ये बात जो है ना वो कभी कभी इंसान को अल्लाह ताला आजमाता है, अल्लाह ताला जो है ना तो इंसान को आजमाता है, अल्लाह देखता है कि मैंने इसको कितने ऐसे लोग हैं जिनको अल्लाह ने भर दिया, जिनके पास बेतहाशा पैसा है, और कितने ऐसे लोग हैं जो बेचारे एक वक्त की रोटी के लिए जो है वो धक्के खा रहे हैं, बेचारे मजबूर हैं, वो भी इंसान, आप भी इंसान, मैं भी इंसान, हम कहते हैं भाई हम तो कोई बड़े कोई खास हमारा मामला है, अगर अल्लाह ने आपको दिया है यकीन जानिए इस माल से आप अपनी दुनिया भी बेहतर कर सकते हैं, अपनी आखिरत भी बेहतर कर सकते हैं, आपको मैं लिख के देता हूं और आप खुशियां खुशियां हासिल करें। हमारे बच्चे मैं सच बता रहा हूं वो तो फिटे हुए हैं, उनके नजदीक कपड़ों की जूतों की 80 पौंड का जूता 100 पौंड का जूता ले लेते हैं, ऐसे ऐसे 100 पौंड के जूते का मतलब समझते हैं आप 20,000 रुपए बनते हैं 20,000 रुपए, लेकिन अगर अल्लाह ने दिया है ठीक है लो भाई पहनाओ, लेकिन फिर गरीबों को दो, गरीबों को भी दो, उन बच्चों के पाँव पे भी जूते नसीब होने चाहिए जो बेचारे नंगे पाँव हैं। आप महंगे कपड़े खरीदते हैं लेकिन जो पुराने कपड़े हैं इतनी हिम्मत पैदा करो कि वो गरीबों को दो, दो आप जो है वो अल्लाह ताला आपको नवाज देगा, अल्लाह ताला कहेगा ये है इंसान। देखें जो पानी जो है वो चल रहा होता है, जो पानी रवा दवा होता है वो पानी साफ सुथरा शफाफ होता है, और जो जोहर और तालाब होते हैं ना वो उन पानी की रंगत खत्म हो जाती है, उन पानी के अंदर जो है वो खुशबू खत्म हो जाती है, बदबू पैदा हो जाती है, काइयां बन जाती हैं, और वो पानी जो है फायदा मंद नहीं होता, और वो उसके अंदर कोई वो भी पानी है ये भी पानी है लेकिन वो पानी सैराब कर रहा है, चल रहा है, रवा दवा है,
और फैल रहा है, अल्लाह उसको बढ़ा रहे हैं और ये मंजमिद हो गया है। इसी तरह से इंसान होते हैं, इंसान वो इंसान जो घुट घुट के जिंदगी गुजारता है, जो ऐसे ऐसे जिंदगी गुजारता है ना, आप देखें वो सारी जिंदगी ऐसा ही रहेगा। उसके बाद पैसे भी होंगे ना, वो आपको खुशहाल नजर नहीं आ रहा होगा, वो आपको बदहाल ही नजर आ रहा होगा। और जो खिला रहा होगा, पिला रहा होगा, जिसका दस्तरखान बसी होगा, और जो अनफिक माफिल जेब या अतीका माफिल गैब के फार्मूले पे अमल कर रहा होगा, वो खूब उसका हदीये देता होगा, गरीबों पे खर्च करता होगा, खूब अल्लाह की राह में देता होगा, खूब खर्च करता होगा, अल्लाह ताला उसको दे रहे हो, अल्लाह उसको दे रहे होंगे, दे रहे होंगे, कहेंगे इसको दो और उसको भी दे रहे होंगे, दूसरे को वो पकड़ पकड़ के रख रहा होगा। तो लिहाजा अपने आप को जो है वो दरिया बनाए, आबशार बनाए, नहरें बनाए, कुएं बनाए जो लोगों को सैराब करते हैं, एक जोहड़ तालाब नाले गंदे नाले ना बनाए। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे, आप सब हजरात को तौफीक दे। कुर्बानी के याम है, खूब कुर्बानी करें। देखें आप अगर खुद से नहीं कर सकते, देखें मैं आपको गुजारिश करूं, अगर आप खुद यहाँ नहीं कर सकते, आप अपने गरीब रिश्तेदारों के पास उनको करवाएं, उनको खुशियां दें। वो बेचारे पूरा पूरा साल लोग जो है वो गोश्त नहीं खाते, गोश्त इतना महंगा है। आज मैं और आप यकीन जाने मैं तो देखता हूँ कि यार कहीं पर दाल सब्जी मिल जाए और कोई सादा खाना मिल जाए, गोश्त के अंदर से हमारे तो लज्जत ही खत्म होती जा रही है, क्योंकि अहमियत ही नहीं। अभी जाएंगे बारबेक्यू हो रहा होगा, इधर भी हो रहा होगा, उधर भी हो रहा होगा, गोश्त ही गोश्त है। और जो है खूब तो खाएं, ठीक है ये तो दिन है खाने पीने के, लेकिन साथ साथ जो है ये हज का जो फलसफा है, हज का फलसफा यही है। हज जो है वो पूरी दुनिया की जो कम्युनिटी है, मुसलमान कम्युनिटी, उसको उसको एक गैदर करता है। और सब बैठे आज मीना के अंदर एक दूसरे से मुलाकातें हो रही हो, ये कुर्बानी का तसव्वुर क्या है? जानवर जिबा करो, खुद भी खाओ, दूसरों को भी खिलाओ, दावतें करो, एक दूसरे के साथ मुलाकात करो, पूछो कि तुम्हारे मुल्क के हालात कैसे हैं, वहां पे क्या सिलसिला चल रहा है, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। ये हज क्या कोई कैसी बस ये क्या है, तो मेला ठेले का नाम है, हज किसी मेले ठेले का नाम है कि जी मेला हो रहा है जी और से। नहीं, हज का कॉन्सेप्ट ये नहीं है। हज मुसलमानों का एक अजीम शान जो है वो इज्तिमा है, और अजीम शान पूरी दुनिया से मुसलमान जमा हो और आकर आपस में बैठें, गुफ्तगुशनीद करें, मुलाकातें करें। वहां तो बस पता नहीं गुस्से में होते हैं, गुस्से के अंदर चल रहे हैं और आप जो है वो परेशान हाल है। नहीं, रिलैक्स हो, लोगों से अच्छी तरह से पेश आए, अखलाक के साथ पेश आए और जो है उनके मामलात को समझें कि क्या हालात चल रहे हैं दुनिया के अंदर इस वक्त, क्या पूरी दुनिया के अंदर कैसे मामलात कंट्रोल किए जा रहे हैं। मुसलमान सोचे, गौर फिक्र करें, एक मुत्तफका एक लाए अमल बनाए और वहां से एक करारदार पेश करें पूरी उम्मत के लिए कि भाई पूरी उम्मत को इस तरह से चलना है, ये उम्मत की रहनुमाई है, ये गाइडलाइंस हैं, इनको इन पर अमल करना है। क्या आज उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों तनजुली का शिकार है, आज क्यों उम्मत जो है वो तबाही का शिकार है, आज क्या वजह है कि अफगानिस्तान का मुसलमान आसमान की तरफ उठाता है अपनी निगाह और हाथ फैलाता है, कहता है या अल्लाह हमें भी, क्या हमारी इतनी नस्लें चली गई, क्या हमारी आने वाली नस्लें भी ये तबाही और बर्बादी देखेंगी, या क्या उनकी किस्मत में यही लिखा है। बड़े बैठे हैं, वहां से पैगाम आना चाहिए था कि भाई अपने मामलात को हल करो, घरों के अंदर बैठो, इलाकों में बैठो, अपने मामलात को हल करो। जब मामलात आपके मामलात आपके हाथों से निकल कर लोगों के हाथों में चले जाएंगे तो लोग तो फिर जो सुलूक करेंगे वो आपको अंदाजा है ना। फिर तो मुस्लिम उम्मा के जो मामलात हैं वो मुस्लिम उम्मा के मामलात आज खुद हल नहीं कर रहे। हमने अपने मामलात को दूसरों के सुपुर्द किया कि फला हल करेगा, फला बिठाएगा, फला ये करेगा, फला पैसा देगा, फला फौज देगा, फला रोटी देगा, फला एड देगा, फला अगर एड ना दे। अब बताएं जो मुल्क एडों पर चलते हों, जो मुल्क कर्जों पे चलते हों, जो मुल्क जो है दूसरों के टुकड़ों पे पलते हों, तो फिर वो कहेंगे जी हमारी अना है, हमारी इज्जत है, हमारा वकार है। क्या इज्जत, क्या वकार। अल्लाह ताला जो है वो ये हज का जो कॉन्सेप्ट था वो ये था कि भाई हाजी जमा हो, अल्लाह ताला हमें हज को उसकी रूह के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाए, उसकी असल के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये नाज़रीन
ये जज्बात हैं, अल्लाह ताला हम सब को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आप हजरात माशाल्लाह इस वक्त जो लाइव ट्रांसमिशन है मक्का की वो भी देख रहे हैं, आप हजरात रमी को होते हुए देखते हैं। देखिए ना, जब आदमी जाता है शैतान को जब कंकरी मार रहा होता है तो वो क्या है, वो शैतान को जो कंकरी है रमी जमरात, ये क्या है नाजीन? ये एक सिंबल है, ये सिंबॉलिक है कि भाई आप अमली तौर पर शैतान को कंकरी मार के इस बात का ऐलान करते हैं कि हम तुझसे बरी हैं, तेरा हमसे कोई ताल्लुक नहीं है, तू हमारा जो है वो क्या है, तू हमारा जो है दुश्मन है। लिहाजा इस हवाले से ये अमली तौर पे हम करके दिखाते हैं। तो अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे। कौन है? अस्सलाम वालेकुम। आवाज आवाज नहीं आ रही। हाँ अब आ रही है, आ रही है। जी जी फरमाइए। हेलो। जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे आवाज नहीं आ रही थी पहले। नहीं अब आ रही है, मुझे आ रही है, आप बोले जी। कल मैंने बहुत कोशिश की प्रोग्राम में फोन करने की, दुआओं का कहने के लिए, कॉल नहीं मेरी मिली कल। तो कल नहीं मिली तो आज मिल गई। आज मिल गई। मैंने आपको ईद मुबारक कहने के लिए फोन किया था। खैर मुबारक, तो आज भी कोई छोटा दिन तो नहीं है, आज भी बहुत मुबारक दिन है। तो दूसरा ये जो गुफ्तगु फरमा रहे हैं ना, ये आजकल ऐसा है कि फैमिली में भी ना, बहन भाई हो, छोटे बहन भाई हो, वो छोटी छोटी बातों में जब कोई बात हो जाती है ना, तो मरना जीना खत्म कर देते हैं घर वाले, मतलब छोटे बहन भाई, कोई बात हो लड़ाई झगड़े के बगैर ही ना, मरना जीना खत्म। तो बड़े क्या करते हैं? मेरी समझ नहीं आती, ये छोटे बहन भाई ऐसा करते हैं या बड़े भी करते हैं? बड़े नहीं करते। बड़े नहीं करते? बड़े नहीं करते, छोटे करते हैं। हाँ छोटे करते हैं ज्यादातर। मुझे तो ऐसा लगता है जैसे आजकल सारे किसी के लोग, मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे बहुत ज्यादा नफसा नफसी हो चुकी है। मुझे ऐसा लगता है जैसे लोगों को पढ़ी नहीं है, लोग जो है वो उनको अब पढ़ी नहीं है, वो वैल्यूज खत्म हो गई है। ठीक है मेरी बहन, अल्लाह ताला अपना फजल फरमाए, अल्लाह ताला अपना करम फरमाए जी, अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया और खैर मुबारक हो। आज आप हजरात ने काफी गुफ्तगू मेरी सुन ली है और अल्लाह ताला आप हजरात को अपनी जुबान में रखे, बरकतें अता फरमाए। जो आपने बात की है ना कि घरों के अंदर छोटी छोटी बातों को लेकर जो है वो बहन भाई एक दूसरे से मरना जीना खत्म कर लेते हैं। कॉल है तो कॉल ले ले, फिर इस पे बात कर लेता हूँ। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा तो वो मेरी बहन अर्ज कर रही थी कि वो मरना जीना जो है वो कहते हैं कि जी खत्म हो गया मरना जीना। अब देखें मरना जीना ये एक बहुत बड़ा हमारे यहाँ एक अलमिया, मैं आपको बताऊं हकीकतन मैं आपको बताता हूँ कि अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैंने देखा है खानदानों के अंदर ये बहुत बड़ा एक मामला है। और हम मैं अपनी बात करता हूँ कि हम पंजाबियों के अंदर ये बहुत बड़ी बीमारी है, ये छोटी छोटी बात पे नाराज हो जाते हैं, छोटी छोटी बात पे और जो है वो ऐसे हो जाते हैं जैसे बेगाने, और ऐसे शो करते हैं जैसे हमें उनकी जरूरत नहीं है। लेकिन जरूरत तो नाज़रीन उस दिन पड़ती है जिस दिन आपकी रूह निकलती है, फिर आप ऐसे बेयारो मददगार पड़े होते हैं, फिर बेगाने आपको उठाकर जो है कब्रिस्तान लेके जा रहे होते हैं, तो क्योंकि आपको तो पड़ी नहीं है। लिहाजा ऐसे नहीं करना चाहिए और हमें एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए, एक दूसरे की इज्जत करनी चाहिए, एक दूसरे को अहमियत देनी चाहिए। मैं सच बताऊं बिल्कुल आपसे ही कह रही हैं कि ऐसा है हमारे माशरे में छोटी छोटी, आप यकीन जाने किसी से कहो ना कि यार वो फलां से तुम नाराज हो क्या, वो पता नहीं कहाँ की शुरू करेगा, 10-15 साल 20 साल पहले कब्रों में चले गए, लोग कब्रों में चले गए अपने गुस्सों को अपनी नाराजगियों को लेकर। इंशाल्लाह हमने तो कोशिश की है कि भाई हम कोशिश करेंगे और बस क्या करें, इंसान है ना, इंसान के साथ जब ज्यादतियाँ होती हैं तो उसको फिर माफ़ करना पड़ता है। इंशाल्लाह हमने तो जिन्होंने भी ज्यादतियाँ की हैं अल्लाह ताला उनको अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला उनको माफ़ कर दे अल्लाह। तो मैं तो ये अर्ज करता हूँ कि बड़ेपन का मुजाहरा करें, ठीक है भाई कम से कम दिल से माफ़ कर दें और जो अखलाकी तौर पर जो जिम्मेदारी है उनको पूरा करें, उनको पूरा करें। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुज़ुल अफ़्व
وَأَمُرْ بِالْعُرْفِ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ, خُذِ الْعَفْوَ, عَفْ در گزر پکڑ لو اس کو, خُذِ الْعَفْوَ وَأَمُرْ بِالْعُرْفِ اور نیکی کا حکم کرو, وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ اور جہلا سے اعراض کرو, قرآن کہتا ہے, اور سلمن قطع کا جو تم سے تعلق توڑو اسے جوڑو, جوڑو کا مطلب کیا ہے, تو ایک آدمی سے بس ٹھیک ہے سلام دعا ہو, وَعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَكَ جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کر دو, وَأَحْسِنْ إِلَى مَنْ أَسَاءَ إِلَيْكَ اور جو تمہارے ساتھ برائی کرے اس کے ساتھ تم اچھائی کے ساتھ پیش آؤ, جو تمہارے ساتھ برائی کرے تم اس کے ساتھ اچھائی کے ساتھ پیش آؤ, تو خُذِ الْعَفْوَ وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. شیطان کا کام کیا ہے؟ شیطان کا کام یہی ہے, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ, وہ نزا ڈالتا ہے. سم ٹائم ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ بھائی یہ انسانوں کے اندر شیطان حلول کرتا ہے نا, شیطان خون کے اندر دوڑ رہا ہے نا, حلول کرتا ہے, تو آپ کسی کو قصوروار ٹھہرا رہے ہوتے ہیں, وہ قصوروار خود آپ خود بھی ہوتے ہیں, وہ خود ہوتا ہے, شیطان کو تو ہم قصوروار ٹھہراتے ہیں, کیا ہم شیطانی اعمال کر کر کے کہ ہم اس مقام تک نہیں پہنچتے, کیا ہم اس درجے تک نہیں پہنچ چکے, کیا ہم نے اپنے آپ کو اس مقام پہ نہیں پہنچا دیا, تو لہٰذا ہماری تو خود کی یہ حالت ہے. اب غیروں کو کیا سمجھائے بھائی, انسان کسی کو کیا سمجھائے گا کہ ایک انسان آپ کو دعوت دیتا ہے, کہتا بھائی آپ میرے یہاں آؤ, آپ اس کی دعوت قبول نہیں کرتے اور آپ اس کو بلانا نہیں چاہتے, آپ اس سے ملنا نہیں چاہتے. میں آپ کو گزارش کروں کہ میں کتنے میرے دوست احباب, اب عید کی نماز میں آپ کو بہت سارے لوگ شاید سن رہے ہو شاید نہیں سن رہے ہو, کہ بھائی آپ کو پتا ہے کہ وہ عید کی نماز عبدالوہاب نے پڑھانی ہے, کتنے دوست ہیں, کتنے وہ شکوہ کریں گے یار وہ عید پہ ملاقات نہیں ہوئی اور جو ان کو پڑھی نہیں ہے, تو بھائی وہ ہم نے وہ بھائی 6 بجے والی پڑھ لی, بھائی کیوں پڑھ لی, ہاں بھائی پتہ نہیں سونا تھا کیا کرنا تھا, یا آپ کا آپ شو کرتے ہو کہ آپ کا ایک بندے سے تعلق ہوتا ہے نا, تو آپ کو شو کرنا پڑتا ہے کہ بھائی مجھے آپ سے تعلق ہے, میں موجود ہوں آپ کے ساتھ. ہمارے دوست ہیں, میں نے ان کو کہا یار تم عجیب آدمی ہو, بڑی محبت کا دعویٰ کرتے ہو, یہ کرتے ہو ہر وقت جو ہے, لیکن تمہیں پتا ہے کہ میں نے عید کی نماز پڑھانی ہے, میرے پیچھے عید کی نماز تو پڑھنے نہیں آتے, تم پتہ نہیں کہاں پڑھتے ہو. بھائی آؤ گے نماز تو تم نے پڑھنی ہے, وہ تمہارے علاقے کے اندر ہی آؤ گے پڑھو گے تو ساتھ ملاقات ہو جائے گی, عید کے دن ملاقات ہو جائے گی, اتنی اس سے بڑی شرف کی کیا بات ہوگی کہ بھائی آپ سے میں گلے مل لوں گا, آپ مجھ سے گلے مل لیں گے. دیکھیں نا انسان جو ہے, لیکن بس ہر انسان جو ہے نا ہمارے یہاں وہ ایک بہت بڑا فلسفی, کچھ لوگ ہیں یقین جانیے میں آپ کو گزارش کروں کہ بہت سے لوگ ہیں جو بڑا قریب ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ایسے موقع پہ غائب ہوتے ہیں, بالکل غائب, اور کچھ لوگ ہیں جو ماشاء اللہ وہ کہتے ہیں نہیں مفتی صاحب ہمیں اگر آپ سے تعلق ہے تو وہ تعلق ایسے نہیں ہے, زبانی نہیں ہے, الحمدللہ ہم تو دیکھتے ہیں کہ جمعہ آپ کون سا پڑھا رہے ہیں, ہم اس جمعے میں آتے ہیں, ہم تو دیکھتے ہیں کہ عید کی نماز آپ کون سے پڑھا رہے ہیں, ہم اس میں آتے ہیں, اور ہم کیونکہ ہمیں آپ سے تعلق ہے, ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, تو میں بھی ان سے محبت کرتا ہوں, ایسا نہیں ہے, میں دیکھتا ہوں مجھے پتا ہے کہ مجھے بھی پھر ان سے محبت ہوتی ہے, ایسا نہیں ہے کہ یہ جی یہ اس سے پتا چلتا ہے کہ آپ کسی کا خیال رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. خوشی کے دن دیکھیں نا, جو عید کے ایام ہوتے ہیں, شادی کے ایام ہوتے ہیں, غمی کے ایام ہوتے ہیں, بہت ساری باتوں کو درگزر کر دینا چاہیے, انسان کو بہت بہت بڑا جگرا چاہیے. میں یہ سچ بتاؤں, یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں اتنا آسان کام نہیں ہے کہ اپنے دل کو بڑا کر کے لوگوں کو معاف کرنا, بہت بڑی بات ہے, اور انشاءاللہ میں بھی اس پہ عمل کروں گا, آپ حضرات بھی اس پہ عمل کریں اور جو ہے وہ اپنے دل کو بڑا کریں انشاءاللہ, اور اللہ کے ساتھ تعلق بنائے, بس اللہ کے ساتھ. سم ٹائم دیکھیں گھر کے اندر کیا ہوتا ہے, میاں بیوی کا, میاں ہوتا ہے اس کی طبیعت میں ہوتا ہے کہ بھائی لوگ آئے ملے جلیں, اور اس کے اندر بیوی ہوتی ہے اس کی طبیعت میں نہیں ہوتا, وہ کہتی بھائی مجھے پڑھی نہیں ہے. سم ٹائم عورت کو پڑھی ہوتی ہے لیکن میاں کو نہیں پڑھی ہوتی, تو لہذا ابھی احمد شاہین کی آواز بھی مجھے نہیں آ رہی ہے. تو بالکل ہم پروگرام کے اختتام پہ ناظرین, انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں یاد رکھیے گا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك.
لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.